सर्दी के मौसम में बहुत कॉमन प्रॉब्लम है कफ एंड कोल्ड या आम सर्दी ज़ुकाम। यदि आप लोग इसकी पकड़ में आएँ तो स्टार्टिंग से ही शहद, काली मिर्च, सितोपलादी चूर्ण, तालीशादी चूर्ण का सेवन प्रारंभ कर दें, जिससे कि ये और इन्फेक्टिव रूप ना ले और बढ़े नहीं। इसके अलावा तुलसी अदरक की चाय, जो हम दादी माँ के नुस्खों में आमतौर से घरों में प्रयोग करते हैं, इसका एक बहुत बड़ा बेनिफिट यह है कि यह एलर्जी को बढ़ने से और इन्फेक्शन को स्प्रेड होने से रोकता है, उस पर अंकुश लगाता है और उसको उसी लेवल पे कंट्रोल कर लेता है।